ड्राई फ्रूट में बादाम हैं, जिस तरह मूंगफली बहुत कॉमन यूज़ की जाती है, अंजीर है, इसके अलावा बाकी सारे जो है अखरोट वगैरह है। अब इसमें होता यह है कि जितने ड्राई फ्रूट हैं इनके ऊपर एक जो छिलका होता है उसमें ख़ास किस्म की एक लेयर होती है, उसके अंदर सल्फाइड होता है। ये सल्फाइड क्या करता है, ये इरिटेट करता है, जो मैं पहली वीडियोज़ में बात कर चुका हूँ, जो हमारे सेंसर्स होते हैं गले के अंदर या रिसेप्टर्स होते हैं खांसी के, उनको ये इरिटेट करता है और उसकी वजह से ठीक ठाक किस्म की खांसी होती है या उसके कफ रिफ्लेक्स जो एक्टिव हो जाती है। आपने ये करना है कि जब आपने ड्राई फ्रूट इस्तेमाल करने हैं तो कोशिश ये करनी है कि उनको आपने पानी में भिगो देना है। तरीका ये होगा कि आप 3 से 4 घंटे कम से कम पानी में भिगोएं, वो जो लेयर है वो किसी हद तक ख़त्म हो जाएगी। वो पानी आप डिस्कार्ड कर दें, ज़ाया कर दें। उसके बाद कोई 2-4 मिनट उस साफ़ पानी में धो के उसके बाद आप बिल्कुल इस्तेमाल करें और आपको किसी किस्म का प्रॉब्लम नहीं होगा, बल्कि इससे बेनिफिट होगा, क्योंकि जितने ड्राई फ्रूट्स हैं इनके अंदर मल्टीपल वाइटामिन्स होते हैं, मल्टीपल मिनरल्स होते हैं जो कि बेनिफिशियल हैं। जो आपको खांसी आ रही है तो सांस की नाली के अंदर डेफिनेटली उससे डैमेज होता है एपिथेलियम का, तो उसको दोबारा रीबिल्ड करने के लिए इनकी ज़रूरत होती है, तो वो आप इस्तेमाल करेंगे तो आपको उसका बेनिफिट होगा। लेकिन सिंपल तरीका ये है कि आपने उनको भिगो के इस्तेमाल करना है। अगर आप उनको वैसे इस्तेमाल करेंगे इस तरह बिल्कुल ड्राई फार्म में, तो वो फिर डेफिनेटली वो सल्फाइड इरिटेट करती है उस एपिथेलियम को और उसकी वजह से फिर आपको खांसी के अटैक आते हैं। अब इसमें अगर समराइज़ किया जाए आखिर में, तो क्वेश्चन का जवाब ये है कि ड्राई फ्रूट इस्तेमाल करने चाहिए, लेकिन ड्राई शक्ल में बिल्कुल नहीं करने चाहिए। जब भी आपने इस्तेमाल करने हैं तो उनको भिगो कर रखें 2-3 घंटे, लेकिन उसके बाद वो पानी ज़ाया करें क्योंकि उसके अंदर सल्फाइड आ जाता है। लेकिन उसको फिर 2-4 मिनट के लिए उसको अच्छी तरह साफ़ करें और उसके बाद आप बिल्कुल इस्तेमाल करें और आपको नुकसान की बजाय बेनिफिट होगा, आपकी खांसी जो है ऐसे ठीक होगी। तो आपने कमेंट्स में ये बताना है कि आपको कभी इस तरह खांसी हुई है और इस्तेमाल करने से आपको ज़्यादा हुई है, मूंगफली या कोई और भी ड्राई फ्रूट, इसके अलावा और कोई